जाओ, मैं किसी से नहीं डरता, पापा से भी नहीं डरता, टीचर से भी नहीं डरता, घोड़ों से भी नहीं डरता। मैं रात में पानी पीने के लिए भैया को साथ लेकर जाता हूँ। मैंने सुना है कि रात में पीपल के पेड़ क्या चुड़ैल आती है और 8 साल के बच्चे को उठा के लेके जाती है। मैं बाहर भी कहीं नहीं निकलता, मुझे डर नहीं लगता, सच्ची।